जिंदगी एक ऐसा सफर जो किसी के लिए आसान नहीं होता। कभी खुशियों की बारिश होती है तो कभी गमों का तूफान। इस सफर में हर इंसान कुछ न कुछ सीखता है, कुछ खोता है और कुछ पाता है। लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण चीज मिलती है वो है अनुभव। ये अनुभव ही हमें जिंदगी के असली मायने सिखाते हैं। जिंदगी सुख और दुख का मिश्रण है। कोई भी इंसान हमेशा खुश नहीं रह सकता और न ही हमेशा दुखी। वक्त के साथ सब बदल जाता है। दुख हमें मजबूत बनाते हैं और खुशियां हमें जीना सिखाती हैं। जो इंसान हर परिस्थिति में मुस्कुराना सीख लेता है वही सच्चे